ये हमारा नहीं नच पाता है। तो दोस्तों ये हमारा नया बूस है, ये सापट है, थोड़ा से भी साउंड यहाँ पे नहीं कर रहा है। नमस्कार दोस्तों, फिर से आपको एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम एक मोटर का दोस्तों इसका बूस सापट इसमें चेंज करके आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। और दोस्तों इसमें प्रॉब्लम सबसे पहले आपको हम बता देते हैं कि दोस्तों इसमें प्रॉब्लम किसके कारण वजह से दोस्तों इसका बूस सापट हमको बदलना पड़ रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों ये हमारा एक बुलेट फैन का मोटर है, यानी कि जो स्टैंड फैन 3 पंखुड़ी वाला जो हमारा स्टैंड फैन आता है, बुलेट नाम से दोस्तों ये पंखा आता है दोस्तों, उसमें ये हमारा मोटर लगा हुआ रहता है। तो दोस्तों हम उसी पंखा के दोस्तों इसमें से मोटर निकाले हुए, सिर्फ इस मोटर में दोस्तों प्रॉब्लम दोस्तों यह है कि दोस्तों जब इसको हम लाइन में लगाते हैं तो दोस्तों ये हमें पंखा स्टार्टिंग में ठीक चलता है, और बाद में क्या होता है कि दोस्तों खटर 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 के इसमें से आवाज़ आने लगता है, और बाद में दोस्तों ये चलते चलते गर्म होने पर ये हमारा जाम हो जाता है, यानी ये हमारा जो रोटर है ये हमारा नहीं नच पाता है। तो दोस्तों चलिए यहाँ पे हम इसको खोल करके रखे हुए, चलिए दोस्तों सबसे पहले इसको हम आपको चला करके आपको दिखाते हैं कि ये हमारा किस प्रकार से चलता है। चलिए दोस्तों यहाँ पे हम इसको लाइन में दोस्तों इसको कनेक्शन किए हुए इस सीरीज वायर से, अपने सीरीज वायर से इसको बोर्ड में हम यहाँ पे कनेक्शन करके रखे हुए हैं। तो चलिए दोस्तों इसको हम चला करके सबसे पहले आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा मोटर अभी तो ठीक चल रहा है, लेकिन आपको थोड़ा सा खटर खटर की आवाज़ आ रहा होगा। चलिए आपको हम यहाँ पे सुनाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि दोस्तों ये मोटर है हमारा खटर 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 के आवाज़ आ रहा है। तो दोस्तों इसी प्रॉब्लम को हम सोल्व करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले क्या करेंगे कि दोस्तों इसको खोलेंगे। दोस्तों जितना समय बीतता है उतना दोस्तों ये पंखा हमारा ज़्यादा आवाज़ करता है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम हमारा जब आता है बूस और सापट कटने की वजह से दोस्तों ये हमारा प्रॉब्लम आता है। तो दोस्तों इसका बूस सापट हम चेंज कर देंगे तो हमारा ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। अगर दोस्तों जिस तरफ से हमारा सापट कटा हुआ है एक ही बूस बदलेंगे तो क्या होगा कि दोस्तों थोड़ा दिन आपका पंखा चलेगा, लेकिन उसके बाद दोस्तों आपका कंप्लेन आ जाएगा, वो फिर से दोस्तों बूस कट जाएगा, फिर से दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। इसलिए दोस्तों कभी भी अगर आप बूस सापट बदले तो दोस्तों कभी भी आप बूस बदले तो दोस्तों उसके साथ साथ दोस्तों इसका सापट भी चेंज कर दे, यानी कि दोस्तों ये वाला जो हमारा रॉड लगा हुआ रहता है ये रॉड आप बदल देंगे तो आपका प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा, आपका नहीं ये शिकायत आएगा फिर से बूस सापट कटने के। चलिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले इसको खोलेंगे। दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब कर ले और बेल घंटी नोटिफिकेशन ऑल कर ले, ताकि दोस्तों हम इस चैनल पर दोस्तों टेक्निकल वीडियो अपलोड करते रहते हैं। अगर दोस्तों आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके रखते हैं तो दोस्तों जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगी। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले इसको हम खोलेंगे। दोस्तों इस मोटर को खोलने के लिए यहाँ पे दोस्तों 4 वोल्ट हमारा दिया रहता है, 4 स्टड इसमें लगा हुआ रहता है, यानी कि यहाँ पे 1 2 3 4 स्टड दिया रहता है। तो यहाँ पर दोस्तों हम 8 नंबर टी के मदद से दोस्तों इस चारों बोल्ट को यहाँ पर खोलेंगे 8 नंबर की टी की मदद से। चलिए दोस्तों इसको हम खोल लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने स्टेयर खोल लिए, लेकिन दोस्तों उससे पहले यहाँ पे क्या करना है कि दोस्तों यहाँ पे हमारा मोटर के आगे दोस्तों एक यहाँ पे हमारा लॉक लगा हुआ रहता है। दोस्तों ये लॉक हमारा ब्लेड को जाम करने के लिए ये लॉक हमारा लगा हुआ रहता है, कुछ इस प्रकार से इसमें हमारा लॉक लगा हुआ रहता है। तो इस लॉक को निकाल करके भी हम रखेंगे साइड में। अब दोस्तों इसको क्या करेंगे कि इसको हम बाहर की तरफ इस प्रकार से दोस्तों खींचेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों ये हमारा पीछे वाला भाग है, एक बूस दोस्तों हमारा इसमें लगा हुआ है और एक बूस हमारा दोस्तों आगे वाला भाग में लगा हुआ है, यानी एक बूस हमारा यहाँ पे लगा हुआ है। यहाँ पे हमारा निकल चुका है ये वाला रोटर। दोस्तों इसी में हमारा यहाँ पे सापट लगा हुआ है और एक बूस यहाँ पर लगा रहता है, एक बूस यहाँ पर रहता है। तो दोस्तों ये हमारा ढक हो चुका है, इसी कारण दोस्तों हमारा यहाँ पे खटर खटर करता था। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा इस तरफ से हिलाएंगे तो हमारा यहाँ पे ढक आ रहा है। तो दोस्तों इसी को हम ठीक करेंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे कि दोस्तों इसमें जो हमारा 2 बूस लगा हुआ है, इसमें 2 बूस लगा हुआ है, तो इस दोनों बूस को हम बदलेंगे। उसके बाद दोस्तों इसमें जो हमारा सापट लगा हुआ है इस सापट को हम बदलेंगे। तो चलिए दोस्तों बूस बदलने के लिए हमको यहाँ पे क्या करना है कि हमको एक बटारी ले लेना है। दोस्तों यहाँ पे एक हमको बटारी ले लेना है, और बटारी से क्या करना है कि दोस्तों इस जो ढक्कन में हमारा बूस लगा हुआ है उस बूस के दोस्तों 4 यहाँ पे हमारा रिपीट लगा हुआ है, तो इस रिपीट को दोस्तों हमको काटना पड़ेगा। तो दोस्तों बटारी की मदद से क्या करेंगे कि दोस्तों सभी रिपीट को हमको कटिंग कर लेना है। इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे रख करके मारेंगे तो हमारा सभी रिपीट कटिंग हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा रिपीट कटिंग हो रहा है। इसी प्रकार से दोस्तों हमारा दोनों कवर में के रिपीट कटिंग कर लेना है, अब बूस हमारा बाहर निकाल लेना है। तो चलिए दोस्तों सभी को हम यहाँ पे कटिंग कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों इसमें बूस हम डालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा रिपीट कटिंग हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों इसमें हमारा यहाँ पे बूस लगा हुआ है, यानी कि ये वाला दोस्तों जो गोली की तरह है दोस्तों यही हमारा बूस है।
इसी प्रकार से दोस्तों इसमें के बूस भी हम निकाल लेते हैं, फिर दोस्तों इसमें हम नया बूस डालेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों हम नया बूस और सापट दोस्तों यहाँ पे ले लिए हुए हैं। ये हमारा नया बूस है और ये सापट है। तो दोस्तों यहाँ पे हम सबसे पहले नया बूस इस दोनों ढक्कन में डालेंगे, उसके बाद दोस्तों ये हमारा सापट है दोस्तों, ये हमारा रोटर में डालेंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले इसमें हम यहाँ पे बूस डालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम बूस को दोस्तों इस हॉल में जाम करने के लिए दोस्तों पहले से इसमें दोस्तों रिपीट लगा हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पे हम नया रिपीट दोस्तों यहाँ पे ले लिए हुए 8 रिपीट ले लिए दोस्तों, 4 रिपीट लगता है दोस्तों। अगर आपके पास रिपीट नहीं है तो आप इसमें पेंच टाइट भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों रिपीट रहेगा तो अच्छी बात रहता है दोस्तों, हमारा प्रोफेशनल तरीका से दोस्तों ये हो जाता था। चलिए दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे कि दोस्तों ये हमारा नया बूस है तो दोस्तों बूस ले लेंगे, और दोस्तों ये कवर है तो दोस्तों इस कवर में यहाँ पे दोस्तों इस प्रकार से रख देंगे, और दोस्तों यहाँ पे रुई डला हुआ रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम रुई डाल देंगे, और रुई डालने के बाद यहाँ पे जो हमारा ये स्प्रिंग के टाइप का रहता है जो कि बूस को कवर जांचने के लिए रहता है दोस्तों, रख देंगे। उसके बाद यहाँ इसके ऊपर यहाँ पे ये हमारा कवर है दोस्तों, यहाँ पे इस प्रकार से दोस्तों कवर डाल देंगे। और ये हमारा रिपीट है कि दोस्तों रिपीट इस हॉल में यहाँ पे हम फंसा लेंगे, इस हॉल में यहाँ पे रिपीट फंसा लेंगे, और यहाँ पे दोस्तों रिपीट निकल गया ऊपर से दोस्तों टोपन की मदद से दोस्तों इसको हमको ठोक करके दोस्तों हमको सभी को लॉक कर लेना है। तो चलिए दोस्तों इस सभी को हम लॉक कर लेते हैं दोनों ढक्कन में। तो दोस्तों यहाँ पे हमें 2 आदमी की आवश्यकता पड़ती है दोस्तों। एक आदमी से तो दोस्तों वहाँ पे टोपन के दोस्तों जो रिपीट हमारा निकला हुआ है दोस्तों, वहाँ पे टोपन की मदद से दोस्तों उस रिपीट को हमको नीचे की तरफ दोस्तों उसको पंचिंग करना पड़ता है, यानी कि उसको हमको जाम करना पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप 2 व्यक्ति रहेंगे तो अच्छा रहेगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे जितने भी हमारा रिपीट है, एक में हमारा 4 रिपीट लगता है, यानी 2 कवर है दोस्तों, दोनों कवर में हमारा 4 रिपीट लगता है। तो सभी रिपीट को हम दोस्तों ठोक करके बूस को जाम कर लेते थे। चलिए दोस्तों सभी बूस को हम यहाँ पे इसको जाम कर देते हैं, उसके बाद दोस्तों इसको हम फिटिंग करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम बूस दोस्तों बदल दिए हुए हैं दोस्तों, इसमें हम नया बूस अब दोस्तों दोनों कटोरी में हमारा नया बूस डाल चुका है। तो चलिए दोस्तों ये हमारा पुराना वाला बूस रहा। अब दोस्तों हमको नया सापट इसमें लगाना है। तो चलिए दोस्तों सापट लगाने से पहले दोस्तों इसमें जो हमारा पाइप और वाशर सब लगा हुआ रहता है सभी को हमको यहाँ पे निकाल लेना है। तो दोस्तों सभी दोनों पाइप और वाशर के यहाँ पे हम दोस्तों निकाल लेंगे। चलिए दोस्तों यहाँ पे हम इसको दोनों को निकाल लिए, पाइप और वाशर को। अब दोस्तों इसको हमको ठोक करके निकालना है, और दोस्तों ये वाला नया हम सापट इसमें डालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर दोस्तों इस सापट को निकालने के लिए दोस्तों यहाँ क्या करने के दोस्तों इस प्रकार के हम बम्बू पाइप लेंगे, और दोस्तों पाइप के ऊपर दोस्तों हमको इस प्रकार से यहाँ पे डाल देना है, और इसके ऊपर दोस्तों हम हथौड़ी से मारेंगे तो हमारा सापट निकल जाएगा। सापट निकालने से पहले दोस्तों यहाँ पे हमें एक चीज़ का ध्यान रखेंगे ना कि दोस्तों ये हमारा जो पुराना वाला इसमें सापट लगा हुआ है दोस्तों, यहाँ पे हम स्केल की मदद से नाप लेंगे दोस्तों। ये हमारा पीछे का दोस्तों जो डिस्टेंस है ये हमारा 3.5 सेंटीमीटर पीछे हमारा स्टेटर के ये रोटर से नीचे हमारा 3.5 सेंटीमीटर सापट निकला हुआ है। उसी हिसाब से दोस्तों हमारा नया वाला सापट है उसका भी हमारा 3.5 सेंटीमीटर पीछे से निकला रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों हम इसको ठोक करके निकालते हैं और इसको नया सापट इसमें डालते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमको बम्बू के ऊपर दोस्तों जो हमारा ये सापट है दोस्तों सापट डाल लेना है, और यहाँ पे क्या करना है कि दोस्तों सापट के ऊपर हमें यहाँ पे हैमर से मारना है। सापट के ऊपर दोस्तों हैमर यानी हथौड़ी से मारेंगे तो हमारा देख सकते हैं यहाँ पर सापट निकल चुका है। तो चलिए दोस्तों इसमें इसी प्रकार के हम अब नया सापट यहाँ पर डाल रहे हैं दोस्तों। ये हमारा नया सापट है, और दोस्तों सेम हमको उतना ही यहाँ पर सापट डालना है जितना आपको हम बताए हुए थे, ये जो कि हमारा पुराना वाला सापट डाला हुआ है। सेम उसी सेंटर में हमको यहाँ पे सापट ठोक करके सेंटर में कर लेना है। तो चलिए दोस्तों हमारा यहाँ पर सापट डल चुका है। तो दोस्तों इसमें हमारा नया सापट इसमें डल चुका है। चलिए दोस्तों यहाँ पे आपको हम नाप करके दिखा देते हैं कि दोस्तों पुराना वाला में हमारा 3.5 सेंटीमीटर पीछे से हमारा स्पेस था दोस्तों, इसमें भी हमारा 3.5 सेंटीमीटर यहाँ पे पीछे से स्पेस है। तो चलिए दोस्तों अब इसको हम फिटिंग करेंगे। दोस्तों इसको फिटिंग करने के लिए दोस्तों हमारा जो पाइप 2 पीछे से हमारा लगा हुआ था, एक पाइप हमारा पीछे से था, एक पाइप हमारा आगे से था। तो यहाँ पर दोस्तों हम पाइप लगा देंगे, और दोस्तों जो हमारा वाशर था यहाँ पर दोस्तों वाशर भी हम लगा देंगे। जिस प्रकार से दोस्तों हमारा वाशर यहाँ पे लगा हुआ था उस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे हम वाशर लगा देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा वाशर लग चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, जो हम बूस लगाए हैं दोस्तों, बूस में हमको यहाँ पे तेल डालना है। मोबिल ऑयल दोस्तों यहाँ पे हमको डाल लेना है दोनों ढक्कन में। दोस्तों हम तेल डाल दिए। अब चलिए दोस्तों इसको हम यहाँ पर फिटिंग करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम ले लिए हुए, अब इसको यहाँ पे हमको फिटिंग करना है। दोस्तों ये हमारा रोटर रहा, तो दोस्तों रोटर में हम इसको अब फिटिंग करेंगे। हमको जो वायर है दोस्तों, वायर को यहाँ पे क्या करना है कि दोस्तों इस हॉल होके छेद होकर के दोस्तों हमको वायर को बाहर की तरफ दोस्तों निकाल लेना था। चलिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों हम वायर जो है सभी वायर को दोस्तों
बाहर निकाल लेंगे। इस हॉल होके दोस्तों जो हमारा लीड वायर रहता है वो हम वायर बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम रोटर को डाल देते हैं और दोस्तों यहाँ पे हम इस रोटर को अंदर में यहाँ पे डालते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों रोटर हमारा अंदर में जा चुका है। यहाँ पर रोटर हमारा अंदर में जा चुका है। अब दोस्तों ये हमारा आगे वाला भाग है। चलिए दोस्तों ये हमारा अब आगे वाला भाग दोस्तों यहाँ पे इसको हम फिटिंग करेंगे। तो चलिए दोस्तों इसको भी यहाँ पर हम फिटिंग करेंगे। और दोस्तों ये हमारा जो स्टड लगता है दोस्तों ये हॉल और ये हॉल दोनों हॉल हमको सेंटर में रखना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा फिटिंग हो चुका है और अच्छी तरीके से यहाँ पे दोस्तों हमारा ये फ्री है। चलिए दोस्तों अब इसको यहाँ पर क्या करेंगे कि दोस्तों ये हमारा जो स्टड है 4 स्टड दोस्तों इसमें से हम खोले हुए थे, चारों स्टड यहाँ पे हमको टाइट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे चारों स्टड के दोस्तों टाइट कर लिए और दोस्तों यहाँ पे हमको बोल्ट सबको भी हमको टाइट कर लेना है अच्छी तरीके से। चलिए दोस्तों यहाँ पे हम इस बोल्ट को भी टाइट कर लिया। और दोस्तों यहाँ पे क्या करना है कि थोड़ा दोस्तों हमको हथौड़ी से चारों साइड मार के दोस्तों यहाँ पे हमको मोटर को फ्री करना है। दोस्तों थोड़ा थोड़ा चारों साइड से मारेंगे तो हमारा मोटर फ्री हो जाएगा। चलिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा मोटर फ्री हो चुका है। तो अब दोस्तों यहाँ पे हमारा मोटर फ्री हो चुका है। अब दोस्तों जो लॉक हम खोले हुए थे ये वाला लॉक दोस्तों जो ब्लेड लगाने के लिए दोस्तों यहाँ पे लॉक लगा हुआ था, ये दोस्तों लॉक भी यहाँ पे हम लगा देंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा लॉक भी लग चुका है। चलिए दोस्तों हमारा लॉक यहाँ पर लग चुका है, ये वाला लॉक हमारा ब्लेड लॉक लग चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे हम कंडेंसर लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों जो लाल वाला वायर है ये हमारा कॉमन वायर है और दोस्तों ये हमारा ब्लू कलर का वायर है, ये हमारा कैपेसिटर का वायर है यानी स्टार्टिंग कॉइल का वायर है। और पीला वाला वायर है जो कि हमारा रनिंग कॉइल का लोड वायर है। तो इसमें दोस्तों जो ये हमारा मेन वायर है दोस्तों सीरीज वाला, इसको यहाँ पे हम कनेक्ट कर रहे हैं। एक को यहाँ पर लाल वाला वायर से कनेक्ट कर रहे हैं और एक यहाँ पे हम पीला वाला वायर से कनेक्ट कर रहे हैं। और दोस्तों ये हमारा मेन प्लग रहा है। चलिए दोस्तों अब इसको हम लगाते हैं मेन लाइन में और इसको चला करके आप दिखाते हैं। दोस्तों हम यहाँ पे इसको मेन लाइन में दोस्तों लगा दिए। अब यहाँ से दोस्तों स्विच ऑन करेंगे तो हमारा मोटर चलने लगेगा। दोस्तों हमारा मोटर देख सकते हैं कि बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हम मोटर को ऑन कर दिए हुए हमारा मोटर यहाँ पे घूम रहा है। आपको वीडियो में दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा, चलिए दोस्तों आपको नज़दीक से आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों अभी इसको हम बंद किए हैं, अभी इसको बंद किए हैं और फिर से दोस्तों इसको हम चालू कर रहे हैं। दोस्तों हमारा यहाँ पे देख सकते हैं कि मोटर हमारा चल रहा है, थोड़ा से भी साउंड यहाँ पे नहीं कर रहा है। चलिए दोस्तों आपको यहाँ पे हम माइक नज़दीक से दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि हमारा मोटर थोड़ा सा भी साउंड नहीं कर रहा है। इसमें प्रॉब्लम था कि दोस्तों इसका बूस्ट कटने की वजह से दोस्तों ये हमारा पंखा ढकर ढकर कर रहा था, ये मोटर हमारा ढकर ढकर कर रहा था। तो ये प्रॉब्लम हमारा सोल्व हो चुका है। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में आप सीख गए होंगे कि दोस्तों अगर स्टैंड फैन का दोस्तों अगर ढकर ढकर कर रहा है यानी खटर खटर कर रहा है, दोस्तों कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप आंख मूंद करके दोस्तों बूश और सापर बदल दीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों आप एक बूश बदलते हैं तो आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों फिर से दोस्तों आपको 1 महीना के अंदर में दोस्तों आपका कंप्लेन आ जाएगा और दोस्तों ये पंखा फिर से आपका ख़राब हो जाएगा। बूश सापर आपको चेंज कर देंगे तो आप निश्चिंत हो जाइएगा, आपका पंखा ठीक हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों अभी तक चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए थे, प्लीज़ आप लोग नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर टेक्निकल वीडियो आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।